चक्रवात मोन्था बुधवार सुबह ओडिशा के गंजम में गोपालपुर बीच पर पहुंचा। मंगलवार रात ये आंध्र प्रदेश यनम पार कर काकीनाडा के दक्षिण में बढ़ा था। गंजम में 80 से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं और ऊंची लहरें उठ रही है। राज्य के 8 दक्षिण जिलों पर इसका असर है। 11,000 लोग सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाए जा चुके हैं। ओडीआरएफ की 30 और एनडीआरएफ की 5 टीमें यहाँ तैनात है। वहीं इससे पहले चक्रवात मोन्था मंगलवार शाम 7:30 बजे आंध्र प्रदेश के मछलीपट्टनम से टकराया था। इसका लैंडफॉल प्रोसेस। पूरा वीडियो देखने के लिए डाउनलोड करें दैनिक भास्कर ऐप।